हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विजय सैनी। मेरे चैनल प्रोजेक्ट स्टार्टअप में आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने एक बहुत ही सिंपल प्रोजेक्ट लेके आया हूं जो बहुत ही आसानी से बन सकता है एट वेरी लो कॉस्ट, जिसका नाम है पैडल वॉशिंग मशीन, जो बिना इलेक्ट्रिसिटी के चलता है। चलो देखते हैं क्या है ये प्रोजेक्ट। फ्रेंड्स, ये है पैडल वॉशिंग मशीन। इसमें हमने यहाँ पे एक बाइसिकल पैडल यूज़ किया है विद स्प्रोकेट, और एक छोटी स्प्रोकेट यहाँ पे यूज़ की है। यहाँ पे दो पेडस्टल बेरिंग यूज़ किए हैं। ये है मेन ड्रम। इसमें एक मैकेनिज़्म बनाया है जो क्लॉथ को वॉशिंग करने के लिए काम आता है। और ये है बड़ी स्प्रोकेट, ये चेन यूज़ की है, ये छोटी स्प्रोकेट है। और फ्रेंड्स, आप इस मैकेनिज़्म की जगह एक दूसरा मैकेनिज़्म यूज़ कर सकते हैं इस मेन ड्रम में। लाइक हमने इसमें एक पाइप यूज़ किया है, आप किसी कोई और मैकेनिज़्म यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह पे। और फ्रेंड्स, इसके नीचे यहाँ पे एक बेवल गियर यूज़ किया है जो 90 डिग्री पे पावर ट्रांसमिट करता है। और ये जो मैकेनिज़्म है टू स्प्रोकेट और चेन का, ये हमने यूज़ किया है फॉर इंक्रीमेंट ऑफ आरपीएम। आरपीएम इंक्रीज़ होने से इसकी स्पीड इंक्रीज़ हो जाती है जो मैकेनिज़्म इस ड्रम में है। तो हम अफेक्टिवली क्लॉथ वॉशिंग का काम अफेक्टिवली कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है एक बहुत ही सिंपल प्रोजेक्ट, बहुत ही इजी बनने वाला प्रोजेक्ट और एट वेरी लो कॉस्ट। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल प्रोजेक्ट स्टार्टअप। थैंक यू फ्रेंड्स।